हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट कोडिस्टार सिरप। आज हम गाइस बात करने वाले हैं कोडिस्टार सिरप के बारे में। तो इसमें सबसे पहले हम जानेंगे कि इसके यूजेस के बारे में, कि इसका बेसिक यूज क्या होता है और हम इस कोडिस्टार सिरप को किस किस कंडीशन में हम इसको यूज कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, कि कोडिस्टार सिरप पीने के बाद में हमारी बॉडी पर ये किस तरह से साइड इफ़ेक्ट रहते हैं, वो हम जानेंगे। और नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके वर्क के बारे में, कि इसका क्या क्या वर्क रहता है और ये किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क करती है। ये कह सकते हैं खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप, ये खांसी से तुरंत राहत देने वाली सिरप। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करने वाले इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो गाइस, सबसे पहले हम जानते हैं इस कोडिस्टार सिरप के वर्क के बारे में। तो बेसिकली कोडिस्टार सिरप जो होती है हमारी 2 मेडिसिन से मिलकर के बनी होती है, जिसमें से हमारे पास सबसे पहली मेडिसिन जो होती है वो होती है क्लोरनेरमाइन मलेट, और दूसरी होती है हमारे पास कोडीन, जो रिलीफ दिलाती है हमें ड्राई कफ में। और जो पहली जो हमारे पास इनके अंदर जो मेडिसिन होती है क्लोरफेनेमाइन मलेट, ये एक एंटी एलर्जिक होती है। ये उन सभी मैसेज को ब्लॉक कर देती है जिससे हमें क्या होता है कि एलर्जिक रिएक्शन होती है, जैसे कि हिस्टामिन को ब्लॉक कर देती है, और ये कफ में हमें रिलीफ दिलाती है। और कोडीन एक कफ सिपरवेसेंट होती है, और ये सप्रेस कर देती है हमारी कफ को बाय रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ सेंट्रल इन द ब्रेन। यानी जो ब्रेन के अंदर जो एक्टिविटी होती है कफ की, ये उन सभी को सप्रेस कर देती है कोडीन। तो इससे क्या होता है कि हमें लगता है हमें रिलीफ मिल रहा है और रिलीफ मिलता है। तो ये हमने आपको बेसिक बताया है कोडिस्टार सिरप के वर्क के बारे में। सो गाइज, अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो सबसे पहला जो साइड इफ़ेक्ट देखा जाता है पेशेंट में, इसमें नोज़िया होती है, जैसे कि जी मचलाना, वॉमिटिंग होना, कॉन्स्टिपेशन का होना, स्लीपिंग होना, और स्वेटिंग होती है, डिजीनेस होती है, यानी कि हल्का चक्कर सा आता है, पसीना से भी आ सकता है, और स्लीपिंग यानी कि हल्का सा हमें नींद से भी आ सकती है सिरप को पीने के बाद में। पेट भी ख़राब हो जाता है कभी कभी, उल्टियाँ भी आ जाती हैं, और जी मचलाना भी हो जाता है। तो ये सभी इसके साइड इफ़ेक्ट हैं हमारे कोडिस्टार सिरप के। लास्ट में अब हम बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, कि कोडिस्टार जो सिरप होती है हम इसको कहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो गाइस, आप इसको यूज कर सकते हैं ड्राई कफ में। अगर मान लीजिए किसी पेशेंट को ड्राई कफ हो रहा हो, तो आप ये कोडिस्टार सिरप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इसमें कोई भी मतलब कोई दिक्कत नहीं हो सकती। आपको ये प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, इजीली मार्केट में मिल जाएगी। और कोडिस्टार सिरप का जो रिजल्ट है वो बहुत ही बेस्ट होता है, और ये ड्राई कप में आप यूज कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी हमारी वीडियो को और देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।